हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि मोबाइल फोन के रिबन वायर से गोल्ड कैसे निकाला जाता है, वो भी सही और सुरक्षित तरीके से। यह मिट्टी का तेल है। यह डालने से रिबन वायर पर लगा ग्लू और टेप हट जाता है। 24 घंटे के बाद हम रिबन वायर से मिट्टी का तेल निकाल लेते हैं और इसे आप कभी भी दोबारा इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम ग्लू और टेप को हटा देते हैं और पानी से वॉश करेंगे। ग्लू और टेप आसानी से साफ हो गया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमने सारे रिबन वायर साफ करके पानी से धो लिया और अब गैस टॉर्च से रिबन वायर जला देते हैं। रिबन वायर जलाकर गोल्ड निकालना नुकसानदायक है। यह तरीका कारगर नहीं। इससे 80% से 90% गोल्ड निकलता है, क्योंकि जलाने से गोल्ड परत उड़ती है और धोने से गोल्ड राख कार्बन के साथ चिपक कर निकल जाता है। अगर इंडस्ट्री तरीके से निकाले तो यह छोटे स्केल पर नहीं किया जा सकता है। इंडस्ट्री में सबसे पहले रिबन वायर को एसीटोन केमिकल या ऑयल से ग्लू और टेप हटाया जाता है। फिर रिबन वायर को सोडियम हाइड्रोक्साइड और पानी मिलाकर हीट दी जाती है, जिससे रिबन वायर की प्लास्टिक नरम और सिमट जाती है और नाइट्रिक एसिड में डाला जाता है, जिससे गोल्ड परत अलग होकर नीचे टैंकर में गिरती है और रिबन वायर छेद के ऊपर अटक कर अलग हो जाता है। इसका फायदा यह है, एक बार रेजिया में सिर्फ गोल्ड घुलेगा और गोल्ड पूरा निकलेगा। यह काम बड़े स्तर पर और मशीनों के जरिए हो सकता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जला हुआ रिबन वायर तब तक धोना चाहिए जब तक सारी राख ना निकल जाए। यह बहुत अच्छी तरह साफ हो गया। यह पानी है। हम 150 ml पानी और 150 ml नाइट्रिक एसिड डालेंगे ताकि कॉपर खत्म हो जाए। यह नाइट्रिक एसिड है। नाइट्रिक एसिड डालते ही रिएक्शन स्टार्ट हो गया और कॉपर घुलने लगा। अब इसको 24 घंटे के लिए रख देते हैं। चौबीस घंटे के बाद अब इसको कपड़े से फिल्टर करेंगे।
कपड़े से फिल्टर करने की फायदा ये है, अगर पेपर या कॉटन से फिल्टर करते तो वह एक्वा रेजिया के साथ डालना पड़ता और कॉटन या पेपर से फिल्टर करते वक्त कभी कभी फिल्टर पर डस्ट होने की वजह से फिल्टर होना बंद हो जाता है। अब यह बीकर में करके थोड़ी देर रख देते हैं ताकि पानी ठहर जाए। उसके बाद पानी निकालकर एक्वा रेजिया डालेंगे। यह थोड़ी ही देर में डस्ट बैठ गया और पानी साफ दिखाई दे रहा है। अब इस पानी को इंजेक्शन सिरिंज से निकालेंगे। देखो फिल्टर हो गया। अब इसमें एक्वा रेजिया डालेंगे। यह एक्वा रेजिया है। इसमें 75 ml हाइड्रोक्लोरिक एसिड और 25 ml नाइट्रिक एसिड है। यह किंग जल कहलाता है। अब इसको हीटर पर रखकर आधा घंटा हीट देंगे ताकि गोल्ड जल्दी इसमें घुल जाए। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। गोल्ड घुल गया। अब कॉटन से फिल्टर करेंगे। यह फिल्टर होने तक रख देते हैं। यह फिल्टर हुआ। अब गोल्ड सॉल्यूशन को छोटे बीकर में कर लेते हैं। यह यूरिया है। इसको डालने पर नाइट्रिक एसिड खत्म हो जाता है और गोल्ड दोबारा नहीं घुलता। हमने हीटर से हीट दी इसलिए इसमें कोई रिएक्शन नहीं हुआ। हीट देने से नाइट्रिक एसिड खत्म हो जाता है। यह एसएमबी पाउडर है। इसको पानी में घोलकर गोल्ड सॉल्यूशन में डालने पर गोल्ड पाउडर बनकर नीचे बैठ जाता है। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब इसको 24 घंटे के लिए छोड़ देते हैं ताकि गोल्ड डस्ट बैठ जाए। 24 घंटे के बाद अब हम इसे फिल्टर पेपर से फिल्टर कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। यह वीडियो एजुकेशन के लिए है। यह वीडियो गोल्ड निकालकर और कितना लाभ हुआ यह नहीं बताती। यह फिल्टर हुआ। अब इसको हीटर से सुखा लेते हैं। ऐसी ही गोल्ड रिकवरी वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। गोल्ड डस्ट कम है, इसे पिघलाया नहीं जा सकता।